अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगी कि बहुत मज़ेदार चिकन पॉकेट्स या फिर ब्रेड पॉकेट्स कैसे बनाते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। इसमें हम लोगों ने लिया है बोनलेस चिकन। इट डिपेंड्स ऑन कि आप कितना बना रहे हैं, उस हिसाब से आपने चिकन लेना है। और चिकन के अंदर आपने हाफ़ टी स्पून नमक डाल देना है और उसके बाद उतनी ही आपने लाल मिर्च डालनी है, मतलब कि हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च डाल देंगे। उसके बाद फिर आपने सूखा धनिया डालना है। सूखा धनिया का अगर आप पाउडर बना सकते हैं तो प्लीज़ पाउडर बना लें, इट्स सो मच बेटर। उसके बाद फिर हम लहसुन पाउडर डालेंगे। प्लीज़ लहसुन पाउडर आप स्किप ना करिएगा, बिकॉज लहसुन पाउडर की वजह से ही टेस्ट आएगा ज़्यादा। उसके बाद फिर हमने इसके अंदर ब्लैक पेपर डाल दिया है और बिल्कुल ये अपने टेस्ट के मुताबिक डाला है, कोई मेजरमेंट नहीं है। और मैं आप लोगों से भी कहूँगी कि अपनी कॉमन सेंस के मुताबिक डालें। इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे डाला है सोया सॉस, और सोया सॉस के बाद हमने यहाँ पे चिली सॉस डाल दिया है। ठीक है, चिली सॉस डालने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे दही, और दही के बाद हम इसको इस तरह मिक्स कर देंगे अच्छे से। और हम इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे अबाउट फॉर लाइक 1 आवर। ठीक है, उसके बाद हम यहाँ पे अपने बनाएंगे ब्रेड पॉकेट्स। पहले अपनी सारी साइडें जो हैं वो ब्रेड की हम लोग काट लेंगे। उसके बाद हम इसको इतने अच्छे से बेल लेंगे कि दोनों जो ब्रेड्स हैं वो अच्छे से स्टिक कर जाएं एक दूसरे के साथ। जब वो स्टिक कर जाएंगी तो हम इसके ऊपर कोई भी सर्कल शेप रख कर इसकी साइड्स काट लेंगे, और फिर ये हमारी ब्रेड पॉकेट तैयार है। तो याद रहे कि ये 2 ब्रेड्स हैं, उसको हमने उसके साथ इस तरह किया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पैन में ऑयल, वो भी चिकन फ्राई करने के लिए। मैंने चिकन डाल दिया है और अब की चिकन होता रहेगा। उतनी देर जो है वो मैं अपनी ब्रेड पॉकेट्स जो है वो फ्राई करूँगी। तो उसके लिए मैंने अंडा लिया है। अंडे को ब्रेड पॉकेट्स पे लगाकर उसको, जो हम लोगों ने जो उसकी साइड्स उतारी थी, उसके क्रम्स बना लिए हैं, और क्रम्स के हम लगाएंगे इसके ऊपर। जब सारे हम क्रम्स उसके साथ सही तरीके से लग जाएंगे, फिर हम इसको फ्राई करने के लिए डाल देंगे। याद रहे कि जो आपका ऑयल है वो सही गरम हो, बिल्कुल लाइट गरम नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर लाइट गरम होगा तो ब्रेड पॉकेट आपके फूलेंगे नहीं। तो आपने बिल्कुल सही गरम वाले तेल में आपने डाल लेना अपना ब्रेड पॉकेट, और इसको इस तरह हिलाते रहना है और इसके ऊपर ऑयल गिराते रहना, ताकि ये सही से फूल। अच्छा जी, अब जो हमने वेजिटेबल्स लिए हैं, इसमें हमने कैरेट ली है, लेटस ली है, कैप्सिकम लिया है और अनियन लिया है। अनियन की मैंने क्वांटिटी कम रखी है और बाकी सबकी एज़ कम्पेयर टू अनियन ज़्यादा ही है। तो वो सारी हम लोगों ने एक बड़े से बाउल में मैंने कर लिया है, क्योंकि हमने अब मिक्स करना है। तो इट्स सो इम्पोर्टेंट कि बड़ा सा बाउल हो ताकि गिरे ना बाहर। उसके बाद हम लोगों ने चिकन फ्राई किया था उसको हम ले आएंगे, और इसके हम छोटे छोटे पीसेस जो है बिल्कुल रेशे की तरह हम अपनी तरफ से कोशिश करेंगे रेशे की तरह ही हम लोग कर सकें। तो हमने इस तरह करना है। अब मैं म्यूज़िक लगा देती हूँ ताकि अच्छा जी, जब ये सारा कुछ हो जाएगा तो उसके बाद फिर आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है चिकन के साथ। और कोई बोटी रहेगी तो उसको इसी तरह आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें और इसके छोटे छोटे पीसेस कर लें। उसके बाद हम इसके अंदर लहसुन पाउडर डालेंगे और ब्लैक पेपर डालेंगे सिर्फ इस मिक्सचर में, और मायोनीज़ डालेंगे अच्छी खासी। ठीक है, और इसको हम लोग मिक्स करके देखेंगे। अगर तो वो थोड़ा दोबारा मायोनीज़ की ज़रूरत है हमें चाहिए, क्योंकि हम थोड़ा सा पेस्ट टाइप ऑफ बनाना चाहते हैं। हम ये नहीं कि बिल्कुल जो उसकी वेजिटेबल्स हैं वो सूखी सूखी हों, उसमें थोड़ा सॉस होना चाहिए। तो हमने इसी तरह इसके अंदर मायोनीज़ डाल दी है, और हम ये ब्रेड पॉकेट लेके इसको हाफ में कट कर लेंगे। उसके बाद हम साइडों पे लगाएंगे केचप थोड़ा सा। उसके बाद हम इसके फिल कर लेंगे, और फिल करने के बाद ये ब्रेड पॉकेट्स तैयार हैं।